वाह, इधर तो बाइक है यार, स्कूटी है यार। वाह, कितना अच्छा है यार। ये तो रेड वाला बाइक है यार। ये तो दबंग वाला यार, सलमान खान का बाइक है यार। वाह, इसका हैंडल भी अच्छा है यार। ओ माय गॉड, इसको चला कर देखते हैं। हाँ, एक बार। हाँ, देखिए कैसे करता है। वाह, ये तो आप सब चलता है यार। वाह, कितना अच्छा है यार। आज तो मैं सब घर लेकर जाऊंगा। मैं इधर ही रखता हूँ और मैं ट्रक लेकर आता हूँ, बुला कर आता हूँ। हाँ, ठीक है। पहले स्कूटी देखते हैं, इसके बाद। वाह, ये स्कूटी तो बहुत अच्छा है यार। ये तो मेरी बहन के लिए होगा। मेरे बहन तो बहुत खुशी होगी। वो बहुत खुशी होगा। मैं जब ये लगूंगा वो तो बहुत हैप्पी होगा। हाँ, इसका भी है, इसका भी हैंडल बहुत अच्छा है। अच्छा, राइट लेफ्ट अच्छा चलता है यार। ठीक है, ठीक है। वाह वाह, बच्चे लोग देखो, ये तो कूद रहा है यार। हाँ, इसको भी इधर रखते हैं। मैं ट्रक लेकर आता हूँ इस लाने के लिए। हाँ, इधर रखते हैं। हाँ, चलते हैं। हाँ, चले। हाँ, इधर देखिए मेरे लोग, ये मेरा ट्रक है। अब मैं ये ट्रक लेकर जाता हूँ बाइक और स्कूटी लेने के लिए। मैं ड्राइवर से बात करता हूँ पहले। ये ड्राइवर साहब, हाँ चलेंगे यहाँ क्या आप मेरे बाइक और स्कूटी लेने के लिए, मेरे बहन और मेरे के लिए बाइक लेने के लिए? हाँ, क्यों नहीं चलेंगे। हाँ, चलेंगे चलेंगे, क्यों नहीं चलेंगे रे भाई। तो चलिए, स्टार्ट करिए, गाड़ी स्टार्ट करिए। हाँ, चलिए हम चलते हैं। अरे तुम भी चलो ना तैयार, चलो चलो। ये तो बहुत अच्छा है रे। हाँ, ड्राइवर आ गया आ गया। अभी धीरे धीरे चलो। हाँ, इधर ही है, रुको ड्राइवर साहब, रुको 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 रुको। इधर ही है, देखो उधर बाइक और स्कूटी दिख रहा है ना। ये यही है हमको लाने के लिए तुमको भेज दिया। अरे हाँ, देखो देखो। हाँ, पहले हम स्कूटी रखेंगे। स्कूटी को इस आर्मी वाला ट्रक में रखेंगे, ठीक है। हाँ, अंदर हम क्या करेंगे, हम बाइक को इस टिप्पर में रखेंगे। हाँ, क्योंकि ये बाइक बहुत महंगा वाला बाइक है। सो हम इसको इस ट्रक में रखेंगे और हम इसको घर लेकर जाएंगे और हमारे बहन बहुत खुशी होगी। ओ चलते हैं। चलो चलो, गाड़ी स्टार्ट करो। हाँ ड्राइवर जी, गाड़ी स्टार्ट करो, चलो अब चलते हैं। ये तो बहुत अच्छा है रे। अरे यार, इधर ही रोकना पड़ेगा। हाँ ठीक है, ठीक है। हाँ, अब हम इसको झाड़ेंगे, इधर अनलोड करेंगे। हाँ, बाइक को इधर ही रखते हैं। अच्छा, ठीक है ना। और हम अब स्कूटी का इधर नीचे गिराएंगे। हाँ ठीक है, स्कूटी का इधर रखेंगे। अच्छा, वाह, आज तो हमारा दिल बहुत खुश हुआ यार। हाँ, अब आर्मी ट्रक को भी साइड में करते हैं। इसका भी इधर टिप्पर के साइड में रखेंगे। अंदर हम आपको
गाड़ी का कलेक्शन दिखाएंगे। आज हमारे घर में बहुत खुशी है क्योंकि हमारे पास इतना गाड़ी हो गया, हमारे पास स्कूटी हो गया, बाइक हो गया, टिप्पर हो गया, आर्मी ट्रक हो गया। अरे यार वाह मेरे दोस्त, आज तो मुझे लॉटरी लग गया यार। वाह आज तो मैं बहुत खुश हूँ यार। देखो इसके अच्छा इधर देखो, ये भी बहुत अच्छा है, इसका भी देखो बहुत अच्छा है।